हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। तो आज की वीडियो अनबॉक्सिंग के ऊपर है। तो मैंने एक इलेक्ट्रिक केटल मंगवाया है जो कि मेरे को यूजफुल लगा और ये बहुत सस्ता मिला है मेरे को। ये देखो, कैडलेक कंपनी का है, कैडलेक इलेक्ट्रिक केटल। इसकी 2 साल की वारंटी है और मतलब 1 साल की वारंटी है, और आपके 1 साल की रजिस्ट्रेशन या स्कैन करके आप करोगे तो आपको मिल जाएगा 1 साल की और वारंटी। तो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखो, इधर से देखो, इधर से देखो, यहाँ से पैक है, इधर से देखो, पीछे देखो। ठीक है, तो ये मैंने जेप्टो से मंगवाया है। तो मैं इसको काट के अभी दिखा दूँ। ये काटा, ये काटा, इधर से काटा, उधर से काटा, जहाँ से बोलो वहीं से भी काट दिया। ठीक है, जहाँ से नहीं काटना तो वहाँ से भी काट दिया। ठीक है, ये है। और इनबॉक्स की ये बॉक्स को मैं इधर फेंकता हूँ। और ये देखो, कितने अच्छे सुंदर पन्नी में आया है ना। इतना इससे अच्छा सुंदर पन्नी मैंने आज तक बहुत बार देखा है। तो ये देखो, इसमें लिखा हुआ ना, ये देखो, कैडलेक का है। 1 ईयर और 1 ईयर प्लस वारंटी मिल जाएगी आपको। स्कैन करके आपको मोबाइल में स्कैन करके इसके वेबसाइट से स्कैन करके QR कोड से फिर आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। और इसके देखो, ये वारंटी कार्ड है। ये कुछ इसके प्रेम पत्र वाले वारंटी कार्ड है। ये देखो, ये वारंटी कार्ड है। ये देखो, यहाँ पे लिखा हुआ है, जिसमें स्कैन करना है। इस पर स्कैन करके वेबसाइट पे आके आपको रजिस्ट्रेशन करना है। आपको 1 साल की वारंटी और मिल जाएगी। ये देखो, ये रहा वारंटी कार्ड। ठीक है, आपको ये QR कोड का ऑप्शन नजर आ रहा होगा। ये देखो, ये नजर आ रहा है। ठीक है, और ये 1.8 लीटर का है, मतलब 1 लीटर 800 ml का है। तो कम से कम 2 लीटर के आसपास आपको पानी गर्म हो जाएगा। ठीक है, और बहुत अच्छे तरीके से। और इसका ये रहा, इसका ये मैं खोल के दिखाता हूँ। और इसकी 1 मीटर की लेंथ है तार की। ये देखो, इसको हटाओ, इसको दिखाऊँ। ये देखो, ये रहा, लंबा है, देखो, है ना। देखो, 1 मीटर से ज़्यादा है। तो मेरे को सही लगा। हाँ, ये मैंने इसमें थोड़ी सी कमी सी लगी। ये देखो, ये बाहर निकल रहा है। ये देखो, ठीक है, कोई नहीं, इसको तो मैं टेप वेप लगा के ठीक कर दूंगा। तो चलो, इसको एक बार, ये मेरी अनबॉक्सिंग है। तो ये देखो, मैंने देखा है, ये देखो, बहुत बड़ा है ये। मैंने पहले भी खरीदा था, वो 1.5 लीटर का था और वो उससे छोटा था। मैं दिखाता हूँ आपको, मैंने एक इससे पहले भी लिया था। ठीक है, इससे पहले मैंने प्रेस्टीज का लिया था। ये देखो, ये कितना बड़ा है और ये कितना छोटा है। ये देखो, ये देखो, ये देखो, ये मैंने, ये देखो, है ना, ये छोटा है, ये 1.5 लीटर का है, ये है 1.8 लीटर का। तो अब इसको, ये देखो, इसमें ये सील लगाओ पन्नी। अगर आप यूज़ करने से पहले ये प्लास्टिक की पन्नी है, इसको उतार लेना, नहीं तो ये जल के इसी में गिर सकता है और हानि भी हो सकती है। पानी बहुत तेज गर्म होता है। तो मैं आने वाले टाइम पे इसको यूज़ करके कुछ दिनों का रिव्यू बताऊंगा आपको। तब तक लिए मेरे वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, जो कि मैं ऐसी और आने वाले टाइम में आपको प्रोडक्ट की जानकारी और दूंगा और इसका रिव्यू बताऊँ कि मैं आपको ये बताऊँगा कि आप इसको प्रोडक्ट को लेना चाहिए कि नहीं, आपको इसके यूजफुल है कि नहीं। तब तक मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक बाय, थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद, बाय बाय।